दोस्तों ये लड़का यूट्यूब पर एक वीडियो देखता है जिसमें दिखाया जाता है कि एक पुराने मोबाइल के कवर पर सरफ और कोलगेट लगाने के बाद उसे पानी से धोने पर वो एक नया कवर बन जाता है। इस लड़के को इस वीडियो पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं होता है और ये भी एक पुराने मोबाइल का कवर ले आता है और उस पर कोलगेट और सरफ लगाने लगता है। क्या इस लड़के का कवर एक नया कवर जैसा बन जाएगा, वो जानने से पहले अगर आप इस तिरंगे को जरा सा सम्मान करना चाहते हो तो इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और आप कौन सी क्लास में पढ़ते हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। दोस्तों इस लड़के का कवर भी एक नया कवर जैसा हो जाता है।